nutrition, sum total of all processes by which we obtain nutrients for the growth, repair, and regeneration of the body, or for the purpose of metabolism. Now, what are the various steps in the nutrition? Ingestion, digestion, absorption, assimilation, and ejection. And third, what is the different digestion mein humne kiya intracellular extracellular kaise hoti hai aur kaise extracellular zyada advantageous hai because isme division of labor hai or we can have the bigger food particles. So digestive tract starts from the mouth, it leads to buccal cavity or oral cavity, and oral cavity ko we can divide into three parts, its roof, floor and sides. So roof is formed by palate, floor is occupied by tongue, and when we come to sides of the buccal cavity, so that means we are talking about the cheeks. So sides. So jahan tak buccal cavity ki sides ki baat hai, so that is, you know, it is covered by cheeks. Now sides jo hai, upper upper side aur niche side hai. Jaws present. Inside the cheeks, and there's a two type of jaws, upper jaw and lower jaw. Upper jaw is called as a maxilla and lower jaw is called as mandible. Now jaws bear dentary or teeth. As far as the human teeth or man teeth in man are concerned, teeth in man are thecodont, diphyodont, and heterodont. Now, what is a thecodont, diphyodont, and heterodont? Thecodont ka matlab hai, they are embedded in bony sockets. They are embedded in bony sockets. This is jawbone. The socket is called as alveoli. And here is a present. Teeth, something like this. तो जो teeth है वो socket of jaw bone के अंदर है और उसको हम thecodont कहते हैं. तो जो alveoli is the alveolus is the singular space, alveoli is the plural space. तो I repeat, this is your jaw, ये आपकी jaw bone का space alveolus और इसके अंदर you can have the teeth. This is the thecodont dentition. Now, we have the heterodont dentition. What do you mean by heterodont? Heterodont ka matlab hua, different types of teeth. Kaun kaun se different types? Incisors. Ye biting ke liye, cutting ke liye. So, incisors, canines. They are for tearing and shearing. So incisors, canines, then we have premolars and molars. So four different type of teeth are there. The both are for chewing or mastication. Chewing ke liye, crushing ke liye. So premolars and molars, और इन दोनों को हम इकट्ठा cheek teeth भी कहते हैं. Now diphyodont, इसका क्या मतलब हुआ? Diphyodont का मतलब है two sets of teeth. We have the milk teeth and we have permanent teeth. Now, milk teeth, इसका जो dental formula है,
This is 2, 1, 0, 2, 2, 1, 0, 2. तो 5 और 5 ये नीचे वाले, इसका मतलब क्या हुआ? 10 into 2. इधर फॉर्मूला क्या है? 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. So, this makes your 16 into 2. अभी into 2 मैं क्यों कर रही हूँ यहाँ पे? This is 20 and this is 30. ये आपके परमानेंट टीथ हो गए. इसमें ये आपके, सॉरी 32, सॉरी. This is your incisor, this is canines, this is premolars, or this is molar. तो बच्चों में premolar नहीं होते, और आपके यहाँ पे जो adult होते हैं, ये आपके पास इसमें 32 हैं molars, premolars भी हैं, और एक-एक molar आप देखिए, तो ज़्यादा है. So milk teeth, or we call them as a temporary teeth also, and permanent teeth, or ये हमारे adult teeth हैं. Adult teeth, permanent teeth, और वो है हमारे milk teeth और temporary teeth. तो ये mammals का character है जो हमने लिखा. अब यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूँ, what is the number of teeth which are monophyodont? Monophyodont मतलब जो एक ही बार आएंगे. तो can you just tell me कि number of teeth, number of monophyodont teeth? हाँ जी. What the answer you will give? बलविंदर मैम, इन चिल्ड्रन नहीं, बच्चों में तो चिल्ड्रन लिखेंगे नहीं मोनोफाइडोंट. अगर मैं आपसे पूछूं ह्यूमन में ही मोनोफाइडोंट टीथ कितने हैं, तो क्या आंसर देने वाले? 16. तीन? कैसे? 16. 16. हाउ कम 16? नहीं मैम, मोनो, अच्छा मोनोफाइडोंट 32 ही है मैम. नहीं, ध्यान से देखो. 12. कैसे 12 आया आंसर? क्योंकि मैम 20 तो पहले ही आ जाते हैं, फिर वो वही 20 दोबारा रिप्लेस होते हैं और 12 न्यू आते हैं. बिल्कुल ठीक बोला, लेकिन अब कौन से हुए? आप ध्यान से देखो तो 8 प्रीमोलर्स एंड 4 मोलर्स, यानी कि 12 टीथ, दे आर मोनोफाइडोंट. और जो आपका लास्ट मोलर है, लास्ट मोलर या लास्ट मोलर्स, इनको हम विजडम टूथ कहते हैं. सिंगल हो गया तो टूथ हो गया, अदरवाइज वी कॉल इट एज विजडम टीथ. नाउ इफ यू सी, यहाँ पे देखो डेंटल फॉर्मूला का डेफिनेशन क्या है. डेंटल फॉर्मूला का डेफिनेशन है नंबर ऑफ टीथ इन हाफ, number of teeth in half of upper and lower jaw. कि भी कितने जो दांत हैं वो half upper में और half lower में है. तो मतलब कि अगर आपके पास, अगर jaw का ये हिस्सा है, तो जितने भी यहाँ पे हुए half में, आपने उतने double कर दिए, तो आपका full का formula आ गया. So इसी वजह से हम उसको डबल कर रहे हैं ताकि वी कैन हैव द फुल फॉर्मूला. तो इसका मतलब बच्चों में जो प्री मोलर्स नहीं थे, बड़ों में एक ही बार आए, तो दो ऊपर दो नीचे, लेट्स से लेफ्ट साइड, इतने ही राइट साइड पे. और जो बच्चे में दो मोलर्स थे, एक एक और आ गया. सो लास्ट मोलर्स आर विजडम टूथ एंड दे अराइज और दे ग्रो और अराइज After the age of 18. अब वो कई लोगों में तो ये आते भी नहीं है. कब आएंगे कुछ नहीं पता. Some people say अकल दाढ़ आ रही है. So this is sometime it, you know, it is going to give the problem in your 30s or maybe 25s or maybe even 40s. मतलब कुछ पे ये धीरे धीरे निकलते रहते हैं. Most of the time ये problematic हो जाते हैं. But अगर आ जाए तो नथिंग लाइक दैट. समटाइम जॉ बोन अपना स्पेस दे देती है और वो आ जाते हैं.
सो ये हमारे पास हुए टीथ। नाउ अगर हम टीथ का टूथ का स्ट्रक्चर करते हैं तो उतना स्ट्रक्चर हमने डिटेल में नहीं करना, बस हम थोड़ा सा यहाँ पे आई जस्ट गिव यू द ब्रीफ पॉइंट्स। जो हमारा टूथ है ये देखिए, दिस इज योर टीथ का एक्सपोज्ड पार्ट और ये आ गया अंदर की तरफ। नाउ जिस जगह पे ये बाहर आपका, लेट्स से मैंने गम्स बना दी, तो टूथ का वो पार्ट जो आपका एक्सपोज्ड है वी कॉल इट एज क्राउन, और द पार्ट विच इज एम्बेडेड इन गम्स ये दिस इज कॉल्ड नेक, और ये पार्ट जो अंदर आ गया इसको बोलते हैं रूट। तो जहां तक क्राउन की बारी है, क्राउन में द मैक्सिमम पार्ट, ये जो बाहर आपको नजर आ रहा है व्हाइट कलर का पार्ट जो भी नजर आएगा, दिस पार्ट इज योर एनामल, टूथ इज कवर्ड बाय एनामल, सो एनामल इज द हार्डेस्ट पार्ट, ये हार्डेस्ट पार्ट है, कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपिटाइट, देन दिस अ डेंटाइन, और दिस इज योर पल्प। डेंटाइन के अंदर छोटे छोटे ऐसे स्पेसेस हैं जिनको हम केनालिकुलीज कहते हैं, जो क्योंकि आप ये देखिए जो आपका एनामल है, एनामल में ये 100% आपका इनऑर्गेनिक पार्ट है, ऑर्गेनिक पार्ट नहीं है, तो अगर ऑर्गेनिक ही नहीं है तो उसके अंदर सप्लाई कैसे आएगी, सप्लाई नीचे डेंटाइन से आ रही है उसकी, तो डेंटाइन केनालिकुली के थ्रू सप्लाई दे रहा है, और सप्लाई में ये है आपके पास आपकी ब्लड वेसल्स, नर्व्स, ये अगर यहाँ पे आपके यहाँ पे अगर कैविटी हो जाती है और ये एक्सपोज हो जाती है तो आपको ठंडा गर्म बहुत ज्यादा लगना शुरू हो जाता है, तो ये आपका सारा पल्प है, तो देन यू हैव दिस इज पल्प कैविटी यहाँ पे, कैविटी कंटेनिंग ब्लड वेसल्स, इसमें ब्लड वेसल्स हैं, नर्व्स हैं, टिश्यू है, एक्सेट्रा, ये सारा पल्प कैविटी के अंदर है। नाउ द पार्ट विच इज एक्सपोज्ड इज कॉल्ड एनामल, द पार्ट विच इज एम्बेडेड इन गम्स, ये कौन सा पार्ट हुआ, दिस इज पार्ट एम्बेडेड इन गम्स। और ये पार्ट कौन सा हुआ, पार्ट इनसाइड द बोन, तो वेयर इज नाउ योर बोन, ये देखिए जो पार्ट आपका यहां पे अंदर आ गया दिस इज रूट, अब बिल्कुल इसके बाहर आपको एक कवरिंग दिखने वाली है, नाउ दिस इज ये कवरिंग और ये आपकी जॉ बोन, दिस इज योर लेट्स से जॉ बोन, और बोन के ऊपर जो रेड कलर की दिख रही है वो स्किन है, गम्स। तो जब आप अपने दांतों के ऊपर जो आपको पिंक कलर का जो आपको गम्स दिख रहे हैं, अगर आप उनको दबाएंगे तो आपको नीचे से हार्ड फील होगा क्योंकि इसके नीचे बोन है, एंड यहाँ पे ये आपका जॉ बोन के साथ ये आपकी कैविटी होगी, ये कैविटी ऑफ द जॉ बोन जिसके अंदर दांत आ गया था। नाउ दिस इज योर सीमेंट and we have periodontal membrane,
ये, एंड देन वी हैव वन मोर मेम्ब्रेन, लेट्स से दिस इज योर पेरिओडोंटल मेम्ब्रेन. जॉ बोन से आपके पास फाइबर्स निकलते हैं और पेरिओडोंटल मेम्ब्रेन को क्रॉस करते हैं और सीमेंट के साथ अटैच होते हैं. और भी होते हैं बट मैंने आपको पहले बोला कि मैं बहुत ज्यादा नहीं कर रही हूं उसमें. दीज आर कॉल्ड शार्पेज फाइबर्स. शार्पेज फाइबर्स अगर लूज हो जाए तो दांत हिलने लग जाते हैं. सो दे आर अटैच्ड विथ सीमेंट ऑन वन साइड एंड जॉ बोन ऑन अनदर साइड ऑन अनदर एंड. सो कुल मिलाकर हमने जो करना है वो क्या है कि जो पार्ट टूथ का आपको एक्सपोज नजर आ रहा है वो आपका तो हो गया क्राउन, जो जॉ बोन के अंदर आ गया वो हो गया आपका रूट, और जो गम्स के साथ अटैच हो रहा है वो हो गया नेक. अगर मैं उसके पार्ट्स बोलूं तो बाहर एनामल, ये पल्प, और एनामल और पल्प के बीच, ये एनामल, एनामल और पल्प के बीच में जो आ गया वो आपका डेंटाइन. फिर जो हिस्सा यहाँ पे आ गया आपका, चलो मैं यहां से आपकी अभी फिलहाल के लिए गम्स मिटा देती हूँ, यहाँ पे मैंने बना लिया. जो देखने वाली चीज थी वो ये थी कि जो एनामल है वो सिर्फ यहीं तक है, मतलब कि गम्स के ऊपर ऊपर तक है, एनामल नहीं चाहिए. उसके बाद आप आ जाइए तो ये सीमेंट आ गया, फिर पेरिओडोंटल मेम्ब्रेन आ गई, फिर ये आपकी जॉ बोन आ गई. तो ये आपका जो स्पेस था जिसके बीच में दांत है वो स्पेस के बीच में ये सारी चीजें हैं, दैट स्पेस इज कॉल्ड एज एल्वियोलस. सो दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ बेसिक वेरी यू नो सुपरफिशियल स्ट्रक्चर ऑफ द टूथ. तो हमारा जो दांत है बेसिकली उसके ऊपर जो व्हाइट शाइनी सा आपको कवरिंग दिखती है दैट इज कॉल्ड एज एनामल, एंड एनामल इज हार्डेस्ट पार्ट. इट इज मेड अप ऑफ योर कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपिटाइट. वॉट इज दिस कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपिटाइट? इट्स अ सॉल्ट्स ऑफ कैल्शियम एंड फ्लोराइड. तो कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपिटाइट, फ्लोरो एपिटाइट, ये सारे जो बोन का मटेरियल है सेम क्राउन. सो क्राउन आपका एक्सपोज पार्ट ऑफ टूथ है. एक्सपोज पार्ट ऑफ टूथ इज योर क्राउन, पार्ट एम्बेडेड इन द गम्स इज योर नेक, और पार्ट इनसाइड द जॉ बोन इज द रूट. और उसी बोन के ऊपर स्किन की कवरिंग्स आपकी आ जाती हैं जिसको हम गम कहते हैं. तो ये हमारे पास तीन पार्ट्स आपके आगे. सो टूथ हमारा थीकोडोंट, डाइफाइडोंट और हेट्रोडोंट है. इसके साथ ही हमारा बकल कैविटी वाला पार्ट खत्म होता है. तो बकल कैविटी के अंदर छत आपकी जो रूफ है वो पैलेट की बनी हुई है, उसमें पैलेंटाइन रियोगी हैं, और पैलेंटाइन रियोगी का क्या काम है, जो पैलेंटाइन रियोगी हैं दे हेल्प इन द होल्डिंग द फूड पार्टिकल्स टुगेदर. देन पैपिली टेस्ट बड्स, और फिर हमारे पास आ गया टीथ. नाउ वी कम टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द बकल कैविटी दैट इज कॉल्ड एज, बकल कैविटी लीड्स टू नेक्स्ट पार्ट दैट इज कॉल्ड एज फैरिंग्स. फैरिंग्स इज द कॉमन पैसेज फॉर फूड एंड वाटर. फॉर फूड एंड एयर, सॉरी I said water, it's air. Pharynx has three parts. Nasopharynx. It's a part behind internal ears. Maine discuss bhi kiya tha. Internal ears. Aur dusri baat, Eustachian tubes. Open here. Open here. Second is oropharynx.
पार्ट बिहाइंड ओरल कैविटी, पैसेज फॉर फूड एंड एयर. और जो ये वाला ऊपर वाला नेसोफेरिंक्स है, इट कंट पैसेज फॉर एयर ओनली, वो सिर्फ आपकी एयर कंटेन एयर को कंडक्ट कर रहा है, जबकि ओरोफेरिंक्स जो है वो आपका फूड और एयर दोनों के लिए है. तो इट ओनली कैरीज या कंडक्ट एयर. देन वी हैव लेरिंगोफेरिंक्स. नाउ एज फॉर एज लेरिंगोफेरिंक्स इज कंसर्न, it is considered as an extension of oropharynx in the region of larynx basically. It's an extension of oropharynx in the region of larynx. Now, pharynx के अंदर क्या है? तो pharynx तो common passage हो ही है. अगर आपसे कोई पूछे कौन सा पार्ट है pharynx का जो सिर्फ एयर कंटेन करता है, तो नेसो. तो कौन से पार्ट से फूड एंड एयर दोनों कंटेन निकलती है, तो उसमें ओरो भी आ गया, लेरिंगो भी आ गया, बट आंसर ओरो देंगे. क्यों? क्योंकि लेरिंगो उसी का एक्सटेंसिव पार्ट है. pharynx में एक और चीज, pharynx contain tonsils, contain tonsils also. तो आपके पास डिफरेंट तरह के टॉन्सिल्स हैं. यहाँ पे वी आर नॉट सपोज टू नेम, बट ये टॉन्सिल एक रिंग की फॉर्म में है, बस उस रिंग का नाम लिखूंगी. दैट इज कॉल्ड एज अ वॉल्डियरिंग. वॉल्डियर्स रिंग कंटेन टॉन्सिल्स अरेंज्ड इन द फॉर्म ऑफ एन इमेजिनरी रिंग. एक इमेजिनरी रिंग है, इसको बोलते हैं वॉल्डियर्स रिंग. Waldeyer's ring. वैसे इसकी जरूरत नहीं है, आप सिंपली बस इतना बात कर सकते हैं कि pharynx के अंदर आपके पास tonsils होते हैं. Basically यहाँ पे eustachian tube आ गई, nasopharynx, 8 tonsils यहाँ है. फिर आपके पास oral cavity में, oral cavity के बिल्कुल पीछे यहाँ पे you have one more tonsils, tubal tonsils. इधर आ गया फिर tonsils, और फिर आपके वो tongue वाले tonsils. तो इस तरह से एक लिंगुअल टॉन्सिल्स को बोलते हैं. ऐसे एक इमेजिनरी सा रिंग बनता है जितने भी टॉन्सिल्स हैं. सो दैट इज कॉल्ड एज द वॉल्डियर्स रिंग. बट इट्स नॉट देयर इन नॉट इन इवन इन द एनसीईआरटी. और बस इतना ही पता होना चाहिए कि यहाँ पे टॉन्सिल्स हैं, दैट्स इट. सो ट्यूबल टॉन्सिल्स, फेरेंजियल टॉन्सिल्स, लिंगुअल टॉन्सिल्स, ये सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ टॉन्सिल्स हैं. देन फेरिंग्स लीड टू नेक्स्ट पार्ट. ट्यूबल, पैलेंटाइन, फेरेंजियल और आपके लिंगुअल, चार डिफरेंट तरह के टॉन्सिल्स हो गए. मैंने तीन का नाम लिया था तो चौथा भी ऐड कर लिया है, बट स्टिल इट इज नॉट टू बी, यू नो, इट्स योर पर्सनल चॉइस. यू वॉन्ट टू नो फॉर द सेक ऑफ नॉलेज और यू वॉन्ट टू रिमेंबर, तो इट्स पर्सनल चॉइस. तो देन फेरिंग्स लीड टू नेक्स्ट पार्ट. एक बार रिपीट कर दो नेम्स. ट्यूबल, पैलेंटाइन, फेरेंजियल और आपका लिंगुअल टॉन्सिल्स. सो इसोफेगस, इसोफेगस इज द स्ट्रेट ट्यूब. फेरिंग्स ओपन इनटू लैरिंग्स इन फ्रंट and esophagus behind. If you see the diagram, तो यहाँ पे आपके पास ये diagram जैसे मैंने ऊपर बनाया था, ये आपकी nasal cavity, ये आपकी oral cavity, ये आपका इस तरह से ये आ रहा है. तो ये आपका larynx, ये आपकी गर्दन, यहाँ पे ये आपका epiglottis. इधर इंटरनल लेयर्स और ये आपकी एक्सटर्नल लेयर्स. ये आपकी नेजल कैविटी,
ये आपकी ओरल कैविटी, ये पड़ा नेसोफैरिंक्स, ये रहा ओरोफैरिंक्स, ये रहा आपका लेरिंगोफैरिंक्स। नाउ आपके पास जो फेरिंग्स है वो आगे खुल रहा है लैरिंग्स में और पूछे पीछे आपके पास खुल रहा है इसोफेगस में। द ओ जो एक थिन फ्लैप लाइक इलास्टिक कार्टिलेज है, लीफ लाइक इलास्टिक कार्टिलेज, दैट गार्ड्स द ओपनिंग ऑफ द दैट गार्ड्स द ओपनिंग ऑफ द लैरिंग्स। थिन लीफ लाइक इलास्टिक कार्टिलेज, जस्ट पे अटेंशन टू द वर्ड्स, ये इलास्टिक कार्टिलेज है, प्रोजेक्ट ओब्लीकली, ओब्लीकली इन द कैविटी ऑफ फेरिंग्स, फेरिंग्स जो आपके पास इसोफेगस की ओपनिंग है, लुक जो इसोफेगस की जो ओपनिंग होती है इसको हम कहते हैं गलेट, और जो लैरिंग्स की ओपनिंग होती है इसको हम कहते हैं ग्लॉटिस। तो ये इसका क्या काम है, जो एपिग्लॉटिस है वो आपका ओब्लीकली प्रोजेक्ट इसलिए रहता है कि जब आप खाना नहीं खा रहे हो तो ये एयर आपकी इस तरह से यहां आ जाएगी, और जब हम खाना खा रहे हैं तो ये इधर को एपिग्लॉटिस आपका इधर को प्रोजेक्ट कर जाएगा। अगर ये इधर को प्रोजेक्ट करता है, देखिए ऐसे, इफ इट इज प्रोजेक्टिंग लाइक दिस, तो आपका रास्ता फूड के लिए ये खुल जाता है। सो इस तरह से ये उस टाइम पे आपकी विंड पाइप को बंद कर लेता है। तो जब हम खाना खाते हैं तो हमारा ये पार्ट, ये देखिए यूवुला पीछे स्विंग कर गया और उसने ऊपर का हिस्सा क्रॉस कर दिया, ये इधर को स्विंग कर दिया और रास्ता ये आपका खुल गया। तो स्वेलोइंग के टाइम पे ये इस तरह से, ये बेसिकली स्वेलोइंग की स्टेज होगी समझ लो आप, तो ये आपका इस तरह से हो गया। सो इसोफेगस आपकी एक स्ट्रेट ट्यूब है और प्रोजेक्ट पब्लिकली इनटू द कैविटी ऑफ फेरिंक्स। नाउ इसोफेगस runs vertically in the thorax or runs straight in thorax and then sharply bends after crossing diaphragm to open into stomach. ये इस तरह से आपका रन कर रही है स्ट्रेट एंड देन इट शार्पली बेंड एंड ओपन इनटू द जे शेप स्टमक, ये डायफ्राम को क्रॉस करती है इसने। नाउ इसका ये पार्ट, दिस पार्ट इज कॉल्ड एज इट्स कार्डियक पार्ट, ये पार्ट इज कॉल्ड एज थोरेसिक पार्ट, और जो नेक में आ गया ये हिस्सा इसको इसका सर्वाइकल पार्ट कहा जाता है। बट इतना आई रिपीट की भी जरूरत नहीं है, हम सीधी बात करेंगे तीन पार्ट्स में से रन कर रही है, वो पार्ट कौन कौन से हैं, नेक का पार्ट, थोरेक्स का पार्ट और उसका एब्डोमिनल पार्ट। तो थ्री पार्ट्स हो गए ऑफ इसोफेगस, नेक रीजन में सर्वाइकल पार्ट, थोरेसिक पार्ट एंड एब्डोमिनल पार्ट। जब ये स्टमक में खुलती है तो यहां स्फिंक्टर है इसकी ओपनिंग पे, दिस स्फिंक्टर इज कॉल्ड एज, यहां पे इस स्फिंक्टर को we call it as gastroesophageal sphincter. So gastroesophageal sphincter
एंड वेरी कॉमनली कॉल्ड एज कार्डियक स्फिंक्टर. ये पढ़ा है आपने. तो ओपनिंग ऑफ इसोफेगस, into stomach is guarded by gastroesophageal sphincter or commonly called as cardiac sphincter. बड़ी रॉन्गली सेड है, कॉमनली कॉल्ड बट रॉन्गली सेड. ओके, सो दिस इज अबाउट योर इसोफेगस. कई बार ये गैस्ट्रो इसोफेजियल स्फिंक्टर लूज हो जाता है. एक्चुअली स्फिंक्टर क्या हुआ, स्फिंक्टर का मतलब समथिंग इज इन कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट, ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्टेड है. जैसे हम रबड़ बैंड लेके आते हैं, अगर जो रबड़ बैंड है अगर उसको कहीं डालना हो तो आपको रबड़ बैंड को खींचना पड़ता है, यानी रबड़ बैंड ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्टेड में है, आप उसको रिलैक्स कर रहे हो. अगर गैस्ट्रो इसोफेजियल स्फिंक्टर रिलैक्स ना हो, मतलब कॉन्ट्रैक्टेड ही रहे, तो अगर कोई चीज कॉन्ट्रैक्टेड है तो बंद ही रहेगी. अगर वो रिलैक्स हो रही है तो खुलेगी ना, तो जब फूड आता है तो ये खुलता है. बट अगर ये खुलेगा ही नहीं और फूड यही अड़ा रह जाएगा, दैट कंडीशन इज कॉल्ड अक्लाजिया कार्डिया. So what is aclasia cardia? Aclasia cardia. ये क्या है? It's a condition in which gastroesophageal sphincter. Fails to relax. Relax ही नहीं हो रहा. So नतीजा क्या हो, regurgitation of food होनी शुरू हो जाएगी. So ये एक condition है जिसको हम eclasia cardia कहते हैं. Then this is all about your esophagus. Esophagus next lead to the part that is called as your stomach. तो ये हमारा जो अगला part है वो हमारा आ गया स्टमक. स्टमक आपका देखा जाए तो ये जे शेप्ड है एंड इट इज द वाइडेस्ट ऑर्गन. स्टमक के हमारे पास फोर पार्ट्स हैं. सम बुक्स हैव थ्री पार्ट क्लासिफिकेशन, सम बुक्स हैव फोर पार्ट क्लासिफिकेशन, इवन एनसीईआरटी के भी डिफरेंट एडिशन में कभी तीन बार हुई कभी चार बार हुई क्लासिफिकेशन. हम यहां पे फोर टाइम वाली क्लासिफिकेशन कर रहे हैं. फोर पार्ट्स, कार्डियक, फंडिक पार्ट, देन बॉडी और पाइलोरिक. अगर थ्री वाला क्लासिफिकेशन करोगे तो बॉडी नहीं है, कार्डियक, फंडिक एंड पाइलोरिक. नो, कार्डियक पार्ट कौन सा हुआ, वेयर इसोफेगस ओपन. Opens. Fundic part, upper or anterior most part. Body, major part. Pyloric, posterior most part. Posterior या मैं word use करूंगी distal part. तो ये आपके पास दिस पार्ट. नाउ सी हियर, दिस पार्ट इज योर कार्डियक पार्ट, दिस पार्ट इज योर फंडिक, दिस पार्ट इज योर बॉडी एंड दिस पार्ट इज योर पाइलोरिक पार्ट. तो ये हमारे पास इस तरह से चार पार्ट्स हो जाते हैं स्टमक के. तो अगर मैं इसको इस तरह से करूं, सी यहाँ पे ग्रेटर कर्वेचर, लेसर कर्वेचर, यू नीड नॉट टू डू दैट ऑल पार्ट्स. तो हम यहाँ पे सिंपल एक इस तरह से बना रहे हैं, ये इसोफेगस,
और ये आपका इस तरह से स्टमक का पार्ट। फॉर योर इंफॉर्मेशन आई कैन टेल यू दिस इज योर लेसर कर्वेचर, दिस इज योर ग्रेटर कर्वेचर, बस इतना ही बहुत है। अगर हम स्टमक का लोकेशन देखें तो स्टमक का लोकेशन कहाँ पे है? स्टमक जे शेप है, लोकेटेड ऑन द लेफ्ट एंटीरियर या लेफ्ट अपर पार्ट, अपर पार्ट ऑफ एब्डोमेन, एब्डोमेन के लेफ्ट अपर पार्ट में। सो दिस इज योर, आई कैन मेक इट कार्डियक स्फिंक्टर, ये आपका कार्डियक स्फिंक्टर है। दिस पार्ट इज फिल्ड विद एयर, ये आपका कार्डियक स्टमक। दिस पार्ट इज योर फंडिक, दिस पार्ट इज योर बॉडी एंड दिस पार्ट इज योर पाइलोरिक। जो फंडिक पार्ट है ये आपका इस कार्डियक में, देयर आर प्रेजेंट कार्डियक ग्लैंड्स, प्लीज इट्स नॉट समथिंग रिलेटेड विद द हार्ट। सो कार्डियक ग्लैंड्स आर देयर जो म्यूकस वगैरह सिक्रीट करती है। फंडिक इज फिल्ड विद एयर, फिल्ड विद एयर। अगर आपने ये तीन वाली क्लासिफिकेशन करनी है तो आपने फिर नहीं कहना फंडिक इज फिल्ड विद एयर, फिर आपने कहना अपर मोस्ट पार्ट ऑफ द फंडिक इज फिल्ड विद एयर, रेस्ट हैज द ग्लैंड्स। बॉडी ग्लैंड्स पड़ी है इस पे, और पाइलोरिक पे भी आपके पास ग्लैंड्स है। तो ये सारा हमारा ये वाला पार्ट हो गया। नाउ पाइलोरिक में हेयर ऑल्सो प्रेजेंट, द पाइलोरिक स्फिंक्टर, यहां पे आपके पास एक और स्फिंक्टर है, दिस इज कॉल्ड एज द पाइलोरिक स्फिंक्टर। तो इसको अगर क्वेश्चन थोड़ा सा पूछना है तो आपसे पूछ सकते हैं कि भी प्रॉक्सिमल स्फिंक्टर कौन सा है और डिस्टल कौन सा है। तो प्रॉक्सिमल स्फिंक्टर हो गया आपका जीई स्फिंक्टर और गैस्ट्रोइसोफेजियल स्फिंक्टर, और आपका डिस्टल वाला कौन सा हो गया? डिस्टल वाला स्फिंक्टर आपका हो गया पाइलोरिक स्फिंक्टर। तो ये आपका, ये बेसिकली स्फिंक्टर क्या काम करता है, ये कंटेंट को ऊपर जाने से रोकता है। अगर आपको, जैसे हम कहते हैं अभी यह मेरी ना हार्ट बर्निंग हो रही है, नाउ इट इज नॉट हार्ट बर्निंग, बेसिकली क्या हो रहा है, दिस इज द, ये आपका डायफ्राम है, सी हियर इज योर डायफ्राम एंड दिस इज द टिप ऑफ हार्ट, ये इसीलिए अगर पेट में अगर गैस ज्यादा होगी तो हार्ट के ऊपर प्रेशर डालती है, तो कई बार आपको जो पेन की फीलिंग आती है वो अटैक नहीं, सिंपली बिकॉज ऑफ गैस भी हो सकती है। ओके, अगर यहाँ पे इसका एसिड ऊपर स्क्वीज कर जाए, आई मीन किसे स्फिंक्टर खोल जाए और ये ऊपर चला जाए, तो दिस विल कॉज द बर्निंग ऑफ सेंसेशन, दैट इज कॉल्ड एज अ हार्ट बर्न। बेसिकली इट्स अ रॉन्गली सेड, इसको हम गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स कहते हैं। इसोफेजियल को ओ से भी लिखते हैं, इसोफेजियल को ई से भी लिखते हैं, तो दैट इज वाई इट इज कॉल्ड जी रिफ्लेक्स, गर्ड जर्ड गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स। तो यहां पे हमारे पास क्या हुआ, स्क्वीजिंग ऑफ काइम, स्क्वीजिंग ऑफ काइम, काइम इज सेमी डाइजेस्टेड फूड, काइम इनटू इसोफेगस, कॉमन इट इज कॉल्ड एज अ जीई रिफ्लेक्स और गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स। Reflex, or we call it as GE reflex, or इसके लिए जो नाम और दे सकते हैं हम लोग वो दे सकते हैं commonly but wrongly said heartburn। तो heartburn एक commonly said but wrong word है। तो ये हो गया जी हमारा squeezing of chyme into esophagus। यहां तक समझ आ गया, ये नहीं आया, कोई डाउट हो आपको अब तक यहां तक?
हाँ जी प्लीज क्लियर है मैम? एनीवन? अजितेश, अजितेश आया क्लास के अंदर? नो मैम, उसका नेट का इश्यू आ रहा था. चलिए, नो इश्यूज, कोई बात. हाँ जी मंजोग, हर्षल, नो डॉक्टर. ओके. तो यहां तक हमने इसोफेगस भी कर लिया और आपने आगे स्टमक भी कर लिया. अब स्टमक के अंदर भी फोल्डिंग्स होती हैं. स्टमक बियर गैस्ट्रिक र्यूगीस. द वॉल ऑफ द स्टमक, इंटरनल वॉल, स्टमक म्यूकोजल वॉल्ड में लिखती हूँ यहाँ पे, फिर मैं आपको समझाऊंगी क्या चीज है. म्यूकोजा ऑफ स्टमक, शो फोल्डिंग्स कॉल्ड गैस्ट्रिक र्यूगी. एक र्यूगी हमने पहले पढ़े थे पैलेंटाइन, और दूसरे र्यूगी ये हैं. इनका काम है इंक्रीज इन सरफेस एरिया. ये सरफेस एरिया को क्या करते हैं, इंक्रीज करने का काम करते हैं. तो स्टमक की वॉल्स में भी आपको फोल्डिंग मिलती है, और वो कहाँ है इसको हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे. सो म्यूकोजा ऑफ स्टमक शो फोल्डिंग और गैस्ट्रिक रोगी, दे हेल्प इंक्रीज इन सरफेस एरिया. नाउ व्हाट इज अ मेजर फंक्शन ऑफ द स्टमक. स्टमक का मेजर फंक्शन क्या है? द प्राइमरी फंक्शन अगर मैं बात करूं क्या है स्टमक का, तो प्राइमरी फंक्शन इसका है स्टोरेज, और सेकेंडरी फंक्शन इसका क्या है, दिस इज मैकेनिकल एंड केमिकल डाइजेशन. मैकेनिकल भी कर रहा है क्योंकि पेरिस्टाल्सिस है, और इसमें एसिड्स भी हैं, एंजाइम्स भी हैं, तो वो डाइजेशन भी है. बट प्राइमरी फंक्शन स्टमक का ये है. इसके अलावा एब्जॉर्प्शन वगैरह भी है, तो वो हम बाद में बात करेंगे. स्टमक करता क्या और क्या इसमें है, बस अभी तक फिलहाल के लिए इतना कि स्टमक जो है वो फूड में स्टोरेज करता है. कितनी स्टोरेज हो सकती है? अप टू 5 to 6 hours डिपेंडिंग ऑन फूड के ऊपर. 5 से 6 घंटे के लिए स्टमक फूड को स्टोर करके रखता है. फैट्स हैं तो ज्यादा देर के लिए होंगी, पानी और दूध या लिक्विड्स हैं तो ऑफकोर्स कम देर के लिए होंगे. देन इट लीड्स टू द नेक्स्ट पार्ट दैट इज कॉल्ड एज द स्मॉल इंटेस्टाइन. तो हमारा अगला जो पार्ट आता है वो स्टमक के बाद is my small intestine. Now stomach leads to small intestine. ये 6 to 7 meters long है, and it depends upon the height of the person. Height के ऊपर depend करता है. इन जनरल अगर मैं इन जनरल देखूं तो जो हर्बीवोर्स होते हैं दे हैव लॉन्गर इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन है, और जो कार्निवोर्स होते हैं ये हैव स्मॉलर स्मॉल इंटेस्टाइन. तो ये एक बेसिक डिफरेंस हम हर्बीवोरी और कार्निवोरी. बट अगेन अब मैंने हर्बीवोर्स की एग्जांपल ले ली, तो हर्बीवोर्स में जो लंबे होंगे उनकी इंटेस्टाइन लंबी है, और जो छोटे होंगे उनकी इंटेस्टाइन कंपैरेटिवली छोटी है. स्मॉल इंटेस्टाइन के 3 parts हैं. फर्स्ट इज ड्यूओडेनम, सेकेंड पार्ट इज जेजुनम, एंड थर्ड पार्ट इज इलियम. माइंड यू द स्पेलिंग प्लीज. ये इलियम बोन के लिए है, ये इलियम स्मॉल इंटेस्टाइन के लिए है. वो आई और ई का फर्क याद रखना. ड्यूओडेनम प्रॉक्सिमल पार्ट है, जेजुनम मिडिल पार्ट है, और इलियम उसका डिस्टल पार्ट है. एंटीरियर मिडिल और पोस्टीरियर भी कह सकते हैं. दिस इज अप्रोक्सीमेटली 25 centimeters लॉन्ग. This is approximately 2.5 meter long. और ये approximately 3 meter long हो गया.
or I can say three, this is 3.5 meter long. So duodenum, jejunum, ileum. This is C-shaped part. ये coiled और ये highly coiled. Highly coiled. ये आपका this is the most vascular part. इसलिए more red नजर आएगा. This is moderately vascular. Please, moderately vascular किसके comparative में? Jejunum की. तो ये most vascular, ये आपका less vascular, तो ये आपको less red नजर आएगा. ये आपको more red नजर आएगा. और अगर मैं इससे more लिख रही हूं तो मुझे इसको लिखना पड़ेगा most red. Most red color के अंदर नजर आएगा. अब अगर आप देखा जाए जो चीज ज्यादा इसमें जो आपके पास maximum villi जो है इसमें है maximum villi इसमें moderate है और इसमें comparatively less है. ये साइट ऑफ कोर्स डाइजेशन है. मोटे तौर की डाइजेशन यही पे होती है. एंड दिस इज अ साइट ऑफ मैक्सिमम डाइजेशन एंड एब्सॉर्प्शन. और यहां पे मॉडरेट डाइजेशन एंड एब्सॉर्प्शन. कुल मिलाकर हम ऐसे बोलते हैं सब इसमें हो रही है. सो साइट ऑफ कोरस डाइजेशन एंड कंपैरेटिवली लेस एब्जॉर्प्शन है. कंपैरेटिवली लेस एब्जॉर्प्शन. हम बात किसकी कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं इंटेस्टाइन के रेफरेंस में, स्मॉल इंटेस्टाइन के रेफरेंस. तो ये हमारे पास स्मॉल इंटेस्टाइन है. नाउ इफ आई विल बी गोइंग बाय फिगर, तो फिगर में आप ये देखिए, ये हमारे पास आ गया इसोफेगस. इट लीड्स टू योर स्टमक. स्टमक लीड्स टू ड्योडिनम. ये और ड्योडिनम आपका एंटर कर रहा है यहां पे. ये तो इसको हम यहां ले जाते हैं. This is like this. ये हमारी लार्ज इंटेस्टाइन होगी और ये पीछे से आ गया. अब यहां पे मैं कलर चेंज कर रही हूं दिस पार्ट. चलो इसको ऐसे कर लेती हूँ. ओके, आई विल फिल अप द अदर कलर. ये पार्ट आपका कॉइल्ड है. ये जेजुनम हो गया. फिर यू गेट अ हाईली कॉइल्ड पार्ट. अब आप ये देखिए, एक ढाई मीटर लंबा है यानी कि 2.5 और एक साढ़े तीन मीटर लंबा है यानी मोर देन 3. सो हु इज गोइंग टू बी है ना लॉन्गर. तो जितना ज्यादा लॉन्गर होगा उतना ज्यादा कॉइल्ड होगा. और यहाँ पे आपके पास दिस इज हाईली कॉइल्ड पार्ट. ये वाला सो दिस इज हाईली कॉइल्ड पार्ट. और यहां पे सीकम के साथ मिलता है ऐसे. सो इफ आई शेडेड, सो दिस इज माय पार्ट व्हिच आई हैव मेड इज जेजुनम. ये सारा जेजुनम बना दिया मैंने.
और ये हमारे पास दिस इज द अनदर पार्ट विच इज योर इलियम. इस स्पेस नहीं है बीच में कोई भी, जैसे मैंने दिखा रही हूँ स्पेस नहीं है. सो दिस इज हाईली कॉल्ड पार्ट. तो यहाँ पे आपका ये हो गया. दिस इज योर इलियो सीकल जंक्शन, क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन आ रही है. और यहाँ पे आपके पास एक स्फिंक्टर पड़ा हुआ है एंड दैट स्फिंक्टर इज कॉल्ड एज इलियोस सॉरी वेल्व पड़ा हुआ है. दिस इज कॉल्ड एज इलियोसीकल वेल्व. ये वेल्व है, याद करो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ वेल्व. वेल्व अलाउ द डायरेक्शन ऑफ आइदर फूड और लिक्विड ओनली इन वन डायरेक्शन. तो बैक फ्लो अलाउड नहीं है उसके अंदर. सो दिस पार्ट विच इज योर हाईली कॉइल्ड पार्ट, इट इज योर इलियम और ऊपर आपका ड्यूटेरियम. नाउ यहां पे इधर ये दिस इज द लोकेशन ऑफ लिवर जो पीछे से इधर जा रहा है एंड दिस इज द लोकेशन ऑफ लिवर. ये से ऊपर आ जाएगा इसके और ये आपका लोकेशन ऑफ पैनक्रियाज है और ये पड़ी आपकी हिपेटोपैनक्रेटिक डक्ट. सो दिस इज योर ये आपका इस तरह से मैं लिवर बना दिया एंड दिस इज लोकेशन ऑफ योर गॉल ब्लैडर. ओके समथिंग लाइक दिस. तो ये हमारे पास आपने देखा कि ये स्मॉल इंटेस्टाइन. अब आप ये देखिए कि ये हमारा जो ड्यूओडेनम है, आप देखिए ये सी शेप है, फिर ये मिडिल पार्ट जेजुनम हो गया. दिस पार्ट इज योर जेजुनम, दिस पार्ट इज योर इलियम एंड ये पार्ट आपका ड्यूओडेनम है. एज फार एज द लार्ज इंटेस्टाइन इज कंसर्न्ड, जो लार्ज इंटेस्टाइन है यहाँ पे मेरे को इसको शिफ्ट करना पड़ेगा थोड़ा सा. ओके तो ये हमारे पास दिस इज योर लार्ज इंटेस्टाइन और इट इज द रेक्टम एंड यहाँ पे हमारे पास एनस यहाँ पे आ गया. ये थोड़ा ओवरलैप कर गया. ओके आई विल रब इट लाइक दिस, इसको मैं रबिंग करके ही बना देती हूँ. सो दिस इज योर रेक्टम एंड हियर इज योर एनस. सो दिस इज योर इलियोसिकल वेल्व हो गया ये आपका और ये आपका इलियोसिकल जंक्शन हो गया. Now this is your first part of the large intestine. I am changing the color for here. Ye cecum. This is your colon and this is your ascending colon. Ye aapka transverse colon. Ye aapka descending colon. Aur ye aapka sigmoid colon. Ye rectum. Aur ye anus. Aur anal canal. Anal canal leads to outside at anals. ओपनिंग गार्डेड बाय स्फिंक्टर. तो ये लार्ज इंटेस्टाइन, पहले इसकी बात कर लेते हैं. तो जेजुनम जो है, अगर हम जेजुनम को देखें तो ये लेस कॉइल्ड है क्योंकि 2.5 मीटर लॉन्ग है, जबकि आपका जो दिस इलियम है ये आपकी काफी लंबी है, उससे ऑलमोस्ट 1 मीटर ज्यादा लंबी है. तो वो हाईली कॉइल्ड है यहाँ पे आपके. अगर हम आगे देखें इसके अलावा और क्या डिफरेंस नजर आता है, जो जेजुनम है वो ज्यादा आपको रेड नजर आएगा और इलियम आपको कंपैरेटिवली कम रेड नजर आएगा और ड्यूडेनम उससे भी कम. तो बाहर से देखने में भी ये पहचाने जाते हैं कि कौन से. इसके अलावा एक पहचान और है, वो क्या है कि भी पूरी इंटेस्टाइन के ऊपर आपको लिम्फ के नोड्स दिखते हैं, चाहे छोटी पे बड़ी पे भी साइड पे भी है लिम्फ के नोड्स दिखते हैं. लेकिन ये लिम्फ नोड क्लस्टर्स में होते हैं. क्लस्टर मतलब जैसे अंगूरों के गुच्छे होते हैं, इस तरह से दे आर फाउंड इन क्लस्टर्स. और जहां पे ये क्लस्टर्स में आपको मिलते हैं दे आर कॉल्ड एज पियर्स पैचेस.
Peyer's patches are nothing but the clusters of the lymphoidal tissue, और ये ईलियम में होते हैं. तो ईलियम के अंदर एक और आपके पास पॉइंट यहां पे ऐड कर सकते हैं, पियर्स पैचेस. पियर्स पैचेस ये एब्सेंट, यहां पियर्स पैचेस एब्सेंट, और यहां पे पियर्स पैचेस आपके प्रेजेंट है. तो ये आपको एक जो डिफरेंस नजर आएगा, ये डायरेक्ट आपको एक और डिफरेंस नजर आता है. सो पियर्स पैचेस क्या चीज है? पियर्स पैचेस आर इनको कॉमनली एब्डोमिनल टॉन्सिल्स भी कहते हैं. पियर्स पैचेस आर क्लस्टर्स ऑफ लिम्फोइडल टिश्यू इन द रीजन ऑफ ईलियम. In the region of ileum. Now, small intestine leads to next part or last part. This is your large intestine. Now, large intestine को large क्यों कहते हैं? ये approximately 1 से 1.5 meter है long. तो फिर इसको large क्यों कह रहे हैं? It has more diameter than small intestine. It has three parts. Colon, middle part, cecum iska proximal part, or rectum uska last part or posterior part. Now cecum is the pouch-like structure. Ileum, opens into cecum at ileocecal junction guarded by ileocecal valve. Ileocecal valve. Cecum has a blind projection, blind finger-like outgrowth or projection called vermiform appendix, or simply we call it as appendix, commonly called. So this is your vermiform appendix. इसको हम वेस्टिजियल मानते हैं, कंसिडर्ड एज वेस्टिजियल स्ट्रक्चर बट इज लिम्फोइडल इन नेचर ऑल्सो. अब ये देखो दोनों कॉन्ट्रडिक्टरी कैसे हो रही हैं चीजें. अगर कोई चीज वेस्टिजियल है तो लिम्फोइडल भी मैं बोल रही हूँ साथ में. क्यों ऐसे बोल रही हूँ? द रीजन इज as far as the digestion is concerned, it is vestigial structure, but otherwise iske andar lymphoidal tissue hota hai. Lymphoidal in nature. To iski jo nature hai wo basically lymphoidal tissue ki hai. So it is lymphoidal in nature. Jo cecum hai, cecum host for some symbiotic bacteria. Cecum hosts some symbiotic bacteria also. तो कुछ symbiotic bacteria भी हमारे अंदर हैं. Now as far as the colon is concerned, now ये colon जो part है आपका, colon आपका middle part है. तो ये next part, almost middle part of your large intestine, तो ये आपका largest part है of large intestine. इसमें चार regions हैं, four regions,
असेंडिंग कोलन, ट्रांसवर्स कोलन, डिसेंडिंग कोलन एंड वी हैव सिग्मॉइड कोलन, सिग्मॉइड कोलन, सिग्मॉइड कोलन. तो असेंडिंग कोलन किसके बीच का पार्ट है? असेंडिंग कोलन इज बिटवीन सीकम एंड ट्रांसवर्स कोलन. ट्रांसवर्स इज बिटवीन योर असेंडिंग कोलन एंड योर descending colon. Descending is between transverse and your sigmoid colon. और last part फिर आपका आ गया rectum. तो ascending colon जो हो गया, ये हो गया between cecum and transverse colon. Transverse हो गया between ascending colon and descending colon. Descending हो गया between between transverse colon and sigmoid colon. और sigmoid colon सीधा ही लिख लेते हैं posterior part. ये किसके बीच में हो गया? Between descending colon and rectum. Now rectum आपका posterior most part है. It shows least or no peristalsis. रेक्टम में लीस्ट और नो पेरिस्टोल्सिस. इट्स स्टोर टेम्पररी स्टोर द फीकल मैटर. फीकल मैटर और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, पहले यहां पे लिख लेते हैं. The large intestine leads to anus. Anus. So rectum jo hai, it opens into anal canal. Very small, approximately 2 centimeter, guarded by 2 sphincters. तो ये रेक्टम हो गया, ये एनल कैनाल हो गई. एक स्फिंक्टर ये और एक स्फिंक्टर ये. दिस इज कॉल्ड एज द इंटरनल स्फिंक्टर. और ये इनवॉलेंट्री होता है और स्मूथ मसल्स का बना हुआ है. तो ये स्मूथ मसल्स का बना हुआ है और आपका इनवॉलेंट्री है, जबकि आपका ये वाला जो है ये वाला, दिस इज योर एक्सटर्नल स्फिंक्टर जो बेसिकली एनस जो है वो एक ओपनिंग है. दिस इज योर एक्सटर्नल स्फिंक्टर और ये वॉलेंट्री है. सो एनस इज जस्ट एन ओपनिंग ऑफ द रेक्टम कह लो इस तरह से. तो ये आपके पास इस तरह से. सो व्हाट इज पाइल्स और हेमरॉइड्स? कई बार आप ये देखें तो रेक्टल की जो वॉल के ऊपर ब्लड वेसल्स होती हैं, वो लूज हो जाती हैं और वो इस तरह से बाहर की तरफ आ जाती है, लूज होकर उनमें ब्लड फिलअप हो जाता है. द कंडीशन इज कॉल्ड हेमरॉइड्स और पाइल्स. सो हेमरॉइड और पाइल्स क्या होती हैं? They are nothing but the enlargement of the rectal veins. So what is piles? Hemorrhoids. This is enlargement of rectal veins. Yani, wo loose ho gaye hain, unka varicosis ho gaya hai. Unke valves weak ho gaye hain. तो अगर हम एक और चीज यहाँ पे बस थोड़ा सा बताना चाहूंगी, अगर आप ये देखें तो आपका स्मॉल जो लार्ज इंटेस्टाइन है वो यहाँ पे 2 कर्व ले रहा है, एक कर्व ये है और एक कर्व ये है.
तो दो कर्व्स आ रहे हैं इसके अंदर। इस कर्व को हम कहते हैं हिपैटिक फ्लेक्सर, हिपैटिक, और वी कॉल इट एज लेफ्ट कोलिक फ्लेक्स, सॉरी राइट कोलिक फ्लेक्सर, राइट कोलिक फ्लेक्सर। फ्लेक्सर मीन्स बेंड, और दिस इज लेफ्ट कोलिक और स्प्लीनिक फ्लेक्सर, बिकॉज यहां पे स्प्लीन होती है स्टमक के नीचे, और स्प्लीनिक फ्लेक्सर। तो ये दो फ्लेक्सर्स आ रहे हैं। इसके अलावा यहां पे आप देखेंगे एक ऐसे बैंड ऑफ मसल्स है, ये बैंड ऑफ मसल्स है इस तरह से, लॉन्गिट्यूडल बैंड ऑफ मसल्स है। जब ये मसल्स कंट्रैक्ट करते हैं, जब ये मसल, जैसे ये मसल है, आपने कोई इलास्टिक देखा होगा, जब वो आपने देखा होगा इलास्टिक डालते हैं तो थोड़ा खींच के डालते हैं, और जब इलास्टिक कॉन्ट्रैक्ट करता है तो इस तरह से चुनटे सी पड़ जाती है ना। हैव यू एवर सीन आपके जो ट्राउजर्स होती हैं या जो शॉर्ट्स होती हैं, तो उसकी बेल्ट में इलास्टिक जला होता है, तो इलास्टिक जो होता है उससे चुनटे चुनटे सी, आई मीन जस्ट यू नो फोल्ड्स पड़ जाते हैं। इस तरह के फोल्ड्स आपको, ये आपको लार्ज इंटेस्टाइन में देख रहे हैं, और इस मसल का नाम टीनिया कोलाई है। सो ये मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, दिस मसल इज योर टीनिया कोलाई। ये मसल जब कॉन्ट्रैक्ट करता है, ये लॉन्गिट्यूडनल बैंड्स है, थ्री लॉन्गिट्यूडनल बैंड्स ऑफ मसल्स। जब ये कॉन्ट्रैक्ट करता है तो पूरी की पूरी लार्ज इंटेस्टाइन आपको ऐसे, ये देखो फोल्ड्स से बनते हैं, पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर बनते हैं। इन पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर को होस्ट्रा कहते हैं। सो होस्ट्रा आर नथिंग बट द पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर्स। तो व्हाट आर होस्ट्रेशंस और होस्ट्रा? होस्ट्रेशंस और होस्ट्रा, दे आर द पॉकेट लाइक स्ट्रक्चर्स फॉर्म्ड ड्यू टू कंट्रैक्शन ऑफ मसल्स। Of muscles, और Hostra peristalsis की waves को भी represent करती है। It also represent segmental wave of peristalsis. Peristalsis की segmental wave और mixing waves को भी represent करती है। क्योंकि अगर ये आती हैं तो वहां पे इसकी जब ये contraction इस तरह से आ रही हैं, so when these contractions are forming, ये बनती है, फिर रिलैक्स हो गई, फिर बनेगी, फिर रिलैक्स होगी। तो जब ये बनेगी, इस तरह से कॉन्ट्रैक्शंस बन रही हैं, रिलैक्स हो रही हैं, उसकी वजह से फूड मैकेनिकली भी ब्रेक डाउन हो रहा है, और उसके साथ कंटेंट्स जो हैं वो भी मिक्सअप हो रहे हैं। तो ये हमारे पास, दिस इज योर लार्ज इंटेस्टाइन। इसमें भी मैंने इसके फंक्शन डिस्कस नहीं किए हैं, और फिर हम पहुंचे लास्ट में एनस पे। सो दिस इज द नटशेल, एक कंप्लीट ओवरव्यू हो गया आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का। तो डाइजेस्टिव ट्रैक में माउथ लीड्स टू बकल कैविटी, देन कम्स फेरिंग्स, इसोफेगस, स्टमक, देन स्मॉल इंटेस्टाइन में जेजुनम, सॉरी ड्यूडिनम, जेजुनम, इलियम। इलियम कम्युनिकेट्स विद द लार्ज इंटेस्टाइन इन द रीजन ऑफ सीकम। सीकम लीड्स टू द कोलन। कोलन में ये आपका सिग्मॉइड कोलन, जो एस शेप कोलन है, मैंने शायद ये लिखा पार्ट, हाँ पोस्टीरियर पार्ट है, और ये आपका एस शेप पार्ट है, पोस्टीरियर एस शेप्ड पार्ट। सो दिस इज योर एस शेप्ड। सो दिस इज योर एस शेप्ड पार्ट। So this is all about your digestive tract. So in next lecture, we will talk about the digestive glands, or inke jo glands ke saath saath, first I will discuss histology of gut, kyunki isme kafi sare jo points hain wo hamare discuss honge, jaise ki maine aapko ye gastric tube bataya hai, foldings batayi hain, to
जब हम वो हिस्टोलॉजी ऑफ गट करेंगे तभी हम बाकी पार्ट उसका फिनिश करेंगे. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. हाँ जी हो गया. Oh, yes.